डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम नुमान मंजूर है और मेरा टॉप रो का टेस्ट है। टॉप रो का टेस्ट है। बेटा एक क्वेश्चन आपसे पूछना है, आप हमें ये बता दें कि माउस को किसने इन्वेंट किया है डॉगलस इंगलबर्ट ने और किस साल में? 1964 में 64 में, 1964 में। ठीक है जी, शाबाश। ठीक है बेटा, आप टाइप करना स्टार्ट कर दें। वेरी गुड। नॉर्मल पर आप लिखेंगे, टॉप रो है आपकी। देखते हैं कि कितनी जल्दी आप बोर्ड कंप्लीट करते हैं। टाइपिंग का विनर मोहम्मद अजीम भी यहाँ पे बैठा हुआ है। इसका स्कोर 96 है, एक जो है वो हमारे टेस्ट के अंदर। देखते हैं कि कोई बच्चा 96 को भी अबूर कर पाता है, और उम्मीद है कि नुमान जो है वो करीब करीब जाएगा। ओ हो, खैर रीसेट कर लें जी, रीसेट कर लें, कोई बात नहीं। यस जी, कंटिन्यू रहेगा टेस्ट। थोड़ी सी खराबी आई है लेकिन इसको दोबारा से रीसेट किया गया है। शाबाश। यस जी बेटा, स्कोर है जी 60। यस जी, इस हिसाब से आपके 50 से ऊपर नंबर हैं तो आपको 25/25 पूरे नंबर दिए जा रहे हैं। थैंक यू बेटा, थैंक यू।